आज अपन देखने वाले हैं BS6 शाइन बाइक का चेन पॉकेट कैसे चेंज करते हैं। ये इस तरह सामने का गियर बिठाने का बाद में IFB का चेन पॉकेट है। इसकी प्राइस है 1200 रुपये। ये अपने को ओरिजिनल के जैसा ही रहता है, उसको अटैच होके आता है IFB का। यहाँ पे उसका लॉक रहता है, पहले लॉक निकाल देने का, बाद में ये नीचे का गियर है, ये पुराने वाला। ये चेन ऐसे लगा देने की, बाद में यहाँ पे इसका लॉक रहता है, ये लॉक बिठा देने का। इसी तरह पीछे का भी गियर बिठा देने का। ये है BS6 गाड़ी की चेन पॉकेट चेंजिंग प्रोसेस। BS6 गाड़ी का और BS4 गाड़ी के चेन पॉकेट में थोड़ा ही अंतर है। जो इसकी चेन रहती है उसके गाले BS6 को 118 गाले है और BS4 गाड़ी को 116। बाकी पूरा चेन पॉकेट सेम है।